5 नंबर जो कैबिनेट है उसको हमने माइक्रोवेव के लिए डेडिकेट किया हुआ है। माइक्रोवेव जो वॉल हैंगिंग है, इसको अगर हम काउंटर से देखते हैं तो 20 इंची हाइट से इस कैबिनेट को प्लान किया गया है। आपके टॉप कैबिनेट से ये 4 इंची डाउन रहता है, जिससे कि ये आई लेवल पे रहे, कोई भी सामान इसमें रखने के लिए आसानी से हम इसको देख सकें, यूज कर सकें। अब हम बात करेंगे बॉटम कैबिनेट्स की। इसमें 6 नंबर जो कैबिनेट है वो सिंक के लिए है। इसके अंदर आपका डस्टबिन डिटर्जेंट रैक प्लान किया जा सकता है। अगर आप इसको अंडर सिंक आरओ के लिए प्लान करते हैं तो इसमें डस्टबिन डिटर्जेंट रैक के लिए दिक्कत हो जाएगी और ये बहुत कंजस्टेड हो जाएगा। तो अगर आप अंडर सिंक आरओ प्लान करते हैं तो आपको डिटर्जेंट रैक ही रख सकते हैं, डस्टबिन इसमें प्लान नहीं कर सकते। बट अगर आप अंडर सिंक आरओ नहीं देते हैं, उस केस में आपका डस्टबिन और डिटर्जेंट रैक दोनों इस कैबिनेट में इजीली प्लान कर सकते हैं।